नमस्कार, राजस्थान मौसम समाचार में आपका स्वागत है। आज है 4 सितंबर बुधवार और आइए जानते हैं अगले 24 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम। किन जिलों में भारी से अत्यंत भारी बारिश की गतिविधियां, साथ ही किन जिलों में मध्यम से तेज बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। इसके साथ ही बताएंगे आपको जिले के बारे में भी सही व सटीक जानकारी। तो आप सभी साथियों से विनती रहेगी, वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बीते 24 घंटों के दौरान उदयपुर, बांसवाड़ा, जोधपुर, पाली, कोटा, अजमेर, जयपुर, भरतपुर, बीकानेर और सीकर संभाग के कई सारे क्षेत्रों में मध्यम से तेज तो कुछ क्षेत्रों पे भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिली। विशेष तौर पे राजस्थान के दक्षिण दक्षिण पश्चिमी क्षेत्रों से लेकर दक्षिण पूर्वी जो क्षेत्र हैं यहाँ पर भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिली, जिसमें बाड़मेर, जालौर, सांचौर, पाली और उदयपुर जिले के क्षेत्र हैं। वही राजसमंद से लेकर डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़, अजमेर, ब्यावर, केकड़ी, जोधपुर के क्षेत्रों में भी बीते 24 घंटों के दौरान भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिली। जैसलमेर के कई सारे क्षेत्रों में भारी और कुछ क्षेत्रों पर भारी से अति भारी बारिश की गतिविधियां बीते 24 घंटों के दौरान दर्ज की गई। आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के कई सारे जिलों में भारी से अत्यंत भारी बारिश की गतिविधियां, साथ ही कुछ क्षेत्रों पर अतिवृष्टि जैसी गतिविधियां होने की भी संभावनाएं बन रही हैं। साथ ही कई सारे बांधों के ओवरफ्लो होने की भी संभावनाएं बन रही हैं, उनके बारे में भी सही व सटीक जानकारी देंगे। आइए सबसे पहले बात करते हैं भारत में किस प्रकार से मौसमी सिस्टम बने हुए हैं। तो बाड़मेर, जैसलमेर और सांचौर के मिले जुले क्षेत्रों के आसपास में एक यूएसी यानी अपर एयर सर्कुलेशन यानी ऊपरी हवाओं का एक सर्कुलेशन बना हुआ है। वही बंगाल की खाड़ी से आगे बढ़ा निम्न दबाव का क्षेत्र राजस्थान के दक्षिण पूर्वी भाग यानी उदयपुर, बांसवाड़ा और कोटा, पाली संभाग के मिले जुले क्षेत्रों के आसपास में बड़े दायरे में लो प्रेशर बेल्ट के रूप में बना हुआ है। इसके कारण से अगले 24 घंटों के दौरान राजस्थान के दक्षिण दक्षिण पश्चिमी, मध्य और पूर्वी राजस्थान के कई सारे क्षेत्रों में भारी से अत्यंत भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। वही मानसूनी ट्रफ लाइन बाड़मेर, सांचौर, जालौर, पाली और उदयपुर, बांसवाड़ा संभाग से होते हुए बंगाल की खाड़ी के मध्यवर्ती भागों तक जारी है, जहां पर एक और सर्कुलेशन बन चुका है, जिसके अगले 24 से लेकर 36 घंटों के दौरान और ज्यादा मजबूत होने की संभावनाएं हैं। अगले 3-4 दिनों के दौरान ये बंगाल की खाड़ी के आसपास में ही रहेगा, फिर उसके बाद में ये डिप्रेशन की कैटेगरी वाला सिस्टम बनने की संभावना है। वही एक कमजोर ट्रफ की गतिविधियां जैसलमेर, फलोदी, अजमेर संभाग के क्षेत्र हैं, वे जयपुर और भरतपुर संभाग से होते हुए उत्तर पूर्वी जो भारत के क्षेत्र हैं वहां तक जारी हैं। वही एक और सिस्टम है वो आगामी दिनों में मजबूत सिस्टम के रूप में बनने की संभावना है। एक सर्कुलेशन गुजरात के पूर्वी भागों के आसपास में भी बना हुआ है। आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के कई सारे जिलों में झड़ी की गतिविधियां देखने को मिलेगी, क्योंकि लो प्रेशर है वो राजस्थान के ऊपर ही सक्रिय है, प्लस यूएसी सिस्टम भी राजस्थान के ऊपर सक्रिय है, जिसके कारण से अगले 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान राजस्थान में भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। विशेष तौर पर जो काले कलर का घेरा आपकी स्क्रीन पर बताया गया है, यहाँ पर अगले 24 से 36, 48 और 72 घंटों के दौरान भारी और कई सारे क्षेत्रों में भारी से अत्यंत भारी बारिश की गतिविधियां, झड़ी वाली बारिश की गतिविधियां जारी रहने की संभावना है, जिसमें सबसे ज़्यादा बारिश की गतिविधियां हैं अजमेर, पाली, बांसवाड़ा, उदयपुर और कोटा संभाग में होने की संभावना है। वही जयपुर, भरतपुर संभाग में भी भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। पाली और जोधपुर संभाग के भी कुछ क्षेत्रों पर अगले 24 से लेकर 72 घंटों के दौरान भारी बारिश के रूप में बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही है। फिलहाल अगले 24 घंटों के दौरान मुख्य रूप से बारिश की गतिविधियां हैं वो सांचौर के दक्षिण पूर्वी क्षेत्रों से लेकर जालौर, सिरोही के क्षेत्र हैं, पाली से लेकर जोधपुर, नागौर, ब्यावर, कुचामन, डीडवाना, नागौर, अजमेर से लेकर दुदू के क्षेत्र हैं, राजधानी जयपुर से लेकर दौसा, गंगापुर सिटी, करौली, टोंक, सवाई माधोपुर, केकड़ी, ब्यावर, शाहपुरा और बूंदी के जो क्षेत्र हैं यहाँ पर रहने वाले हैं। वही कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ के क्षेत्र हैं, भीलवाड़ा से लेकर पाली, सिरोही, राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, सोलंबर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के अधिकतर क्षेत्रों पर भारी और भारी से अत्यंत भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। वही सांचौर जिले के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्रों से लेकर बाड़मेर के दक्षिण पश्चिमी जो क्षेत्र हैं यहाँ पर मुख्य रूप से बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी। सुबह सुबह कुछ मौसम सुहावना बना रहेगा, लेकिन यहाँ पर आज बारिश की गतिविधियों में कमी रहेगी। सांचौर और बाड़मेर जिले के बाकी सभी क्षेत्रों में अच्छी बारिश की संभावना है। सिर्फ
चितलवाना, सांचौर तहसील के जो क्षेत्र हैं शेड़वा, धनऊ, चौहटन के आसपास के क्षेत्रों से लेकर जो बाखासर के आसपास के क्षेत्र हैं यहाँ पर अपेक्षाकृत कम बारिश की गतिविधियां अगले 24 घंटों के दौरान दर्ज होने की संभावना है। फिर भी यहाँ पर झड़ी जैसी गतिविधियां कुछ समय के लिए रह सकती हैं। बाकी शेष राजस्थान में सभी जिलों में अच्छी बारिश की संभावना है, जिसमें बाड़मेर से लेकर जो जैसलमेर के क्षेत्र हैं, बालोतरा, फलोदी, जोधपुर से लेकर जो बीकानेर, नागौर, डीडवाना, कुचामन के उत्तरी क्षेत्रों से लेकर सीकर, चूरू, झुंझुनू के क्षेत्र है, हनुमानगढ़ से लेकर अनूपगढ़, गंगानगर के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज खंड बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। आज जैसलमेर से लेकर दहिसर के आसपास के क्षेत्र हैं, रासला से लेकर बनियान, भूगांव के आसपास के क्षेत्र हैं, बल्लार से लेकर देवीकोट, खूरी, लखा से लेकर गोटारू, कोतवाल से लेकर तन्नोट के आसपास के क्षेत्र हैं, किशनगढ़ से लेकर अकलवाला, चिन्नू से लेकर शाहगढ़, पोखरण, श्री मोहनगढ़ के आसपास के क्षेत्रों में मध्यम से तेज तो कई सारे क्षेत्रों में भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। जिस तरह से यहाँ पर कल मौसम में बदलाव आया था, वैसे ही उससे भी कुछ अच्छा बदलाव होने की संभावनाएं आज बन रही हैं। वही बाड़मेर जिले के लगभग सभी क्षेत्रों में अच्छी बारिश की संभावना है। सिर्फ दक्षिण पश्चिमी क्षेत्रों को छोड़कर यहाँ पर भी बारिश की गतिविधियाँ जरूर होगी, लेकिन अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा कम होने की संभावना है। फिर भी बाड़मेर से लेकर बायतू के आसपास के क्षेत्र हैं, बोड़वा से लेकर कोलू, रतई से लेकर खोखरा के आसपास के क्षेत्र है, मंडली से लेकर मोगेर, खोपेल, बालेश्वर से लेकर दूधाबेरू के आसपास के क्षेत्र हैं, किराड़ू से लेकर हरसाणी, सुंदरा, धोरीमन्ना से लेकर पंचला, राणासर, रत्तासर, चौहटन, धोरीमन्ना से लेकर पुंजासर, लकड़ासर के आसपास के क्षेत्र हैं। यहाँ से लेकर जो सोनरी के आसपास के क्षेत्र है, गंगासरा से लेकर खुडाला, भाटाला, कोसलू के आसपास के क्षेत्र हैं, श्रीनदरी से लेकर शड़ा, पयला, भाटाला, पादरू से लेकर शिवाना, पचपदरा, बालोतरा, कल्याणपुर के आसपास के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज तो कई कई भारी बारिश की गतिविधियां अगले 24 घंटों के दौरान होने की संभावना है। वही जालोर से लेकर सांचौर के आसपास के क्षेत्र हैं, चितलवाना, हाडीचा के आसपास के क्षेत्र हैं, खेजड़ियाली, वेड़िया के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी मध्यम से तेज़ बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। जालोर, सांचौर के अन्य क्षेत्रों के मुकाबले आज यहाँ पर बारिश में कमी रहेगी। फिर भी अच्छी बारिश की गतिविधियां अगले 24 घंटों के दौरान देखने को मिलेगी, जिसमें केरिया से लेकर चितलवाना के आसपास के क्षेत्र है, सांचौर, दूधवा से लेकर टोफी, होतीगांव, खेजड़ियाली, वेड़िया, हाडेचा, सुरासंद के आसपास के क्षेत्र है, सारणीम से लेकर ईशरोल, बिजरोल, खेड़ा के आसपास के क्षेत्र है, मंडारा से लेकर रानीवाड़ा, रतनपुर से लेकर भीनमाल, बागोड़ा, आहोर, शायला से लेकर बागरा, भादराजून से लेकर देवड़ा, रानीवाड़ा, सिलासन से लेकर धानोल के आसपास के क्षेत्र हैं, सरनाऊ, शिवाड़ा, खखारा, करड़ा, पुनासा के आसपास के क्षेत्र हैं, जैसला, शिल्लू के आसपास के क्षेत्र हैं, कोड़ से लेकर अचलपुर, लालपुर के आसपास के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज बारिश की गतिविधियां अगले 24 घंटों के दौरान होने की संभावना है। वही जोधपुर से लेकर भोपालगढ़, पलरी के आसपास के क्षेत्र है, शाथीन से लेकर खेजड़ला, बिलाड़ा के आसपास के क्षेत्र हैं, सतलाना से लेकर बोरली, गोपालसर के आसपास के क्षेत्र हैं, ओशिया से लेकर हथुंडी, डेनोक, फलोदी, धोलिया, बाप, बारू, भटाला से लेकर पीलवा, शेरगट्टेना के आसपास के क्षेत्रों में सुबह से ही अंधेरा छाया हुआ है। कई सारे क्षेत्रों में मध्यम से तेज तो कुछ क्षेत्रों पे भारी बारिश की गतिविधियां जारी हैं। अगले 24 घंटों के दौरान यहाँ पर भारी से अत्यंत भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। वही सिरोही से लेकर देलवाड़ा के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ से लेकर रेवदर, डेरी, भूला, मावल से लेकर घीवरू, जमता, चिपू के आसपास के क्षेत्र हैं, मंटारा से लेकर जावल, शिवगंज, बिठूरा, जैतपुरा से लेकर बलदा, स्वरूपगंज, अबू रोड, माउंट आबू के आसपास के क्षेत्र हैं, पिंडवाड़ा के आसपास के क्षेत्रों में भी भारी बारिश की गतिविधियाँ अगले 24 घंटों के दौरान होने की संभावना है। वही उदयपुर से लेकर गोगुंदा, सायरा, जाडोल से लेकर कोटड़ा, बड़गांव के आसपास के क्षेत्र है, मावली से लेकर वल्लभनगर, गिरवा, सराड़ा, शेमारी से लेकर सलोम्बर, लसाड़िया, खेरवाड़ा, ऋषभदेव के आसपास के क्षेत्रों में लगातार बारिश की झड़ी चालू हैं और अगले 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान यहाँ पर जारी रहेगी। और यहाँ पर कई सारे जो नदी नाले हैं उफान पे देखे जाएंगे। तो यहाँ के बंधुओं को विशेष हमारी ओर से अपील है कि आप सावधान रहें, सतर्क रहें। और यहाँ पर अगले 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान भारी बारिश की गतिविधियाँ लगातार जारी रहेगी। पाली से लेकर सुमेरपुर, देचूरी, रानीबाली, फालना, मारवाड़ जंक्शन से लेकर तखतगढ़, रोहत, सोजट, सुमेरपुर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी मध्यम से तेज तो कहीं की भारी बारिश की गतिविधियाँ अगले 24 घंटों के दौरान होने की संभावना है। कई सारे क्षेत्रों में सुबह से रात से ही बारिश की गतिविधियाँ जारी हैं। वही कुछ क्षेत्रों पर सुबह से मौसम शुष्क जरूर बना हुआ है, लेकिन फिर से यहाँ पर बारिश की गतिविधियों में शुरुआत होने वाली है और यहाँ पर भी कुछ झड़ी जैसी गतिविधियां होने की संभावना अगले 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान रहेगी। राजसमंद से लेकर
नाथद्वारा के आसपास के क्षेत्र हैं, भीम से लेकर देवगढ़ के आसपास के क्षेत्र हैं, कुंभलगढ़ से लेकर रेल मगरा आमेर गबनौर के आसपास के क्षेत्र हैं, सलूम्बर से लेकर सराड़ा समेड़ी लसाड़िया के आसपास के क्षेत्र हैं, जल्लारा से लेकर कुछ प्रतापगढ़ धारियावाड़ छोटी सादड़ी से लेकर अरनोद पीपलखोड़ के क्षेत्रों में भारी से अत्यंत भारी बारिश, कई सारे नदी नाले उफान पे देखे जाएंगे और यहाँ पर अतिवृष्टि जैसी गतिविधियां भी होने की संभावनाएं बन रही हैं। आकाशीय बिजली गिरने की सबसे ज़्यादा संभावना है, तो यहाँ के किसान भाई सावधान और सतर्क रहें। अपने पशुओं को पेड़ों के आसपास में न बांधें, खुले में बांधें और आप भी पेड़ों के आसपास में न रहें, अपने छत के नीचे रहें। बारिश की गतिविधियों के दौरान आकाशीय बिजली गिरने की प्रबल संभावना रहेगी। डूंगरपुर से लेकर आसपुर बिसीवाड़ा के आसपास के क्षेत्र हैं, चिकरानवी से लेकर डूंगरपुर, गलियाकोट से लेकर चौथारी, शवला सांगवाड़ा के आसपास के क्षेत्र हैं, बांसवाड़ा से लेकर अम्बापुर, आनंदपुर से लेकर अर्थुना, बागीदोरा से लेकर बांसवाड़ा, छोटी सरवन, गुगुतराई से लेकर जो घाटोल के आसपास के क्षेत्र हैं, कुशलगढ़ से लेकर छज्जनगढ़, चित्तौड़गढ़ से लेकर बड़ी सादड़ी, बेंगू, भादेसर से लेकर चित्तौड़गढ़, डूंगला, गंगासरा, कपासन, निम्बा हेड़ा से लेकर रेशमी, रावत भाटा के आसपास के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज तो कई की भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। लगातार बारिश की झड़ी जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी। कल रात को यहाँ पर भीषण मंजर देखने को मिला था, आकाशीय बिजली गिरना, साथ ही तीव्र मेघ गर्जना की गतिविधियां, उसके साथ में भारी बारिश की गतिविधियां हुई थी। वैसे ही गतिविधियां आज भी जारी रहने की संभावना है। वही कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भारी बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी, जिसमें बूंदी से लेकर नैनवा, तलेरा, हिंडोल से लेकर केसोरायगढ़, डिगो से लेकर पिपलुंदा, रामगंज बंदी से लेकर सांगोद, कनवा से लेकर बारा, अंता, मांगरोल से लेकर अटरू, किशनगंज के आसपास के क्षेत्रों में भारी बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी। वही जयपुर, अजमेर और भरतपुर संभाग के क्षेत्रों में भी भारी बारिश की गतिविधियां अगले 24 घंटों के दौरान देखने को मिलेगी। बीकानेर संभाग के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज तो कहीं कहीं भारी बारिश की गतिविधियां अगले 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान होने की संभावना है, जिसमें गंगानगर से लेकर शाहदुल शहर, पदमपुर, रायसी नगर से लेकर पीलीबंगा, सूरतगढ़, हनुमानगढ़ से लेकर सांगरिया, हिम्मतपुरा से लेकर गणेशगढ़, रिडमलसर से लेकर गजसिंहपुर, विजयनगर, शामोज कोठी से लेकर अनूपगढ़ 65 GB, भोपालपुरा से लेकर हरिहरपुरा, गड़साना, सखी, रावला मंडी के आसपास के क्षेत्र हैं, सतरगढ़ से लेकर पुंगल, खाजूवाला, साईसर से लेकर रणजीतपुरा, गोल्लू, नोक, चिन्नू, नासना से लेकर टेकरा, अर्जुन, तन्नोट से लेकर कुछ रामगढ़, सामोज कोठी से लेकर जैतसर, मुकलाव के आसपास के क्षेत्रों में भी भारी बारिश की गतिविधियां अगले 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान होने की संभावना है। सीकर से लेकर लक्ष्मणगढ़, रिंग्स, फतेहपुर, शेखावाटी, लक्ष्मणगढ़, दाता रामगढ़ से लेकर रामगढ़, शेखावाटी, नीम का थाना के आसपास के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज तो कई कई भारी बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। दूदू से लेकर मौजमाबाद के आसपास के क्षेत्र है, फागी, फुलेरा, अजमेर, आमेर से लेकर बच्चू, चाकसू, चौमू के आसपास के क्षेत्रों में भी मध्यम से तेज बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही है। तो मित्रों, फिलहाल के लिए इस अपडेट में बस इतना ही। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।